रेणुका मैम आपका फ़ोन बज रहा है, कृपया करके अपनी फ़ोन उठा लीजिए और बात कर लीजिए। बहुत देर से आपका कॉल बज रहा है, समझ लीजिए 1 मिनट का समय निकाल लीजिए और बात कर लीजिए। कॉल पे ध्यान दीजिए रेणुका मैम और बात कीजिए। बहुत ही ज़रूरी किसी को आपसे बात करना है, पर्सनल बातें करनी है, अर्जेंट बातें करनी है। सो कृपया करके फ़ोन उठाइए रेणुका मैम और बात कर लीजिए, वरना फ़ोन कट जाएगा। पर्सनल बातें करनी है, अर्जेंट बातें करनी है। सो कृपया करके फ़ोन उठाइए और बात कीजिए। प्लीज़ पिक अप द कॉल।